हेलो व्यूअर्स, मैं जोगिंदर कटारिया एक बार फिर से आपके अपने चैनल में एक बार आपका फिर से स्वागत करता हूं। तो सर, आज की वीडियो उन भाई के लिए होने वाली है जिनका लो बजट है और वो एक पोमेरियन पपीज़ परचेज करना चाहते हैं। तो सर, आज की वीडियो के बारे में हम बात कर लेंगे, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो के बारे में दूंगा। वीडियो को स्किप मत करना, तो बने रहना हमारे साथ। तो सर, वीडियो के बारे में हम बात करते हैं। आप सर स्क्रीन पर देख सकते हैं, इंडियन स्पिट्ज के मेल और फीमेल पप्पी सेल के लिए अवेलेबल है। क्वालिटी सर आप देख सकते हैं, आपके सामने है। हेल्दी और एक्टिव पप्पी नज़र आ रहे हैं। फर देख सकते हैं, बिल्कुल वाइट है, प्योर वाइट है, स्नो वाइट है। ओनर की लोकेशन की सर इसमें बात की जाए तो मध्य प्रदेश ग्वालियर के अंदर ये सेल के लिए अवेलेबल है। बच्चों की एज तकरीबन आज 25 डे अपनी एज के कंप्लीट कर चुकी है, पर ओनर भी आपको ये 35-40 दिन से पहले ये नहीं करेंगे, तो आप इसकी बुकिंग करा सकते हो। तो ओनर काफ़ी अच्छे आदमी है, मेरे से पहले वीडियो भी डलवाते, मेरे काफ़ी अच्छे दोस्त हैं। ये और भी ब्रीड में काम करते हैं, तो आप इनसे अगर और किसी ब्रीड की डिमांड करेंगे तो वो भी आपको एमपी में अवेलेबल करा देंगे। तो डिलीवरी इसमें आपको अवेलेबल हो जाएगी, 100 किलोमीटर तक आपको डिलीवरी इसमें अवेलेबल हो जाएगी। क्वालिटी आप देख सकते हैं, आपके सामने है। वैक्सीनेशन वगैरह की बात ही नहीं है सर, इनकी 25 दिन की अभी पप्पी हैं, तो वैक्सीन वगैरह की तो अभी एज ही नहीं हुई है। क्वालिटी आपके सामने है, आप देख सकते हैं। बात करते हैं सर केशिए नॉन केशिए की, तो नॉन केशिए ये पप्पीज़ हैं। हाँ जी, केशिए रजिस्टर्ड डॉग नहीं है, नॉन केशिए ये पप्पी हैं। क्वालिटी आपके सामने आप देख सकते हैं। बड़ी बात यह है सर, मेल और फीमेल दोनों ही सेल के लिए अवेलेबल है। तो लगभग जानकारी मैं आपको दे चुका हूँ दोस्तों। अब करते हैं प्राइस के बारे में बात। ओनर ने सर 4500, हाँ जी 4500 रुपये डिमांड किए फीमेल के लिए, और 5500 5500 डिमांड किए मेल के लिए। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप ओनर से संपर्क कर सकते हैं। थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग।